रिलेटेड ब्लॉग यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। ये बन रही है जी सड़क कारपेट रोड, और ये मुख्तलिफ़ किस्म की मशीनरी जो है यहाँ पे लगी हुई है। ये देखें, ये एक मशीन आ रही है, ये वो एक उधर से वो मशीन आगे जा रही है। ये देखिए, ये न्यू रोड है, उस पर मुख्तलिफ़ किस्म की मशीनरी है। ये देखिए, देखो आगे मशीन बड़ी लगी हुई है। विलेज ट्रैक्टर ब्लॉग चैनल पे जो व्यूवर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो देखने से पहले चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि, और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द अज जल्द पहुँच सके। इंतहाई इंटरेस्टिंग मज़ेदार वीडियो। ये देख मशीन है, ये रोड बन रहा है, न्यू रोड, और उस पर ये मशीन भी जो है लगी हुई है। वो आगे मशीन। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पहुँच सके।